ये क्या बताया? बताने की क्या बात करें, मेरी तो खांसी भी सुरीली हो गई। अरे मुझको हुआ जुखाम, तबीयत ढीली हो गई, तबीयत ढीली हो गई। जोर से आया बुखार, सूरत पीली हो गई। आंख के आंसू रुकते नहीं, आंख के आंसू रुकते नहीं, वो नीली हो गई। बताने की क्या बात करें, बताने की क्या बात करें, मेरी तो खांसी भी सुरीली हो गई।